बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाहौर आलूदगी के लिहाज से और स्मोक के लिहाज से उन ममालिक में सरफहरिस्त है जहाँ पे इंसानी ज़िंदगी गुजारना दिन ब दिन नामुमकिन होती जा रही है और पिछले कई सालों से हम इस स्मोक से छुटकारा नहीं पा सक रहे, जो हमारी सेहत के लिए इंतहाई नुकसानदेह है। इसके लिए हुकूमत पाकिस्तान ने एक बहुत बड़ा कदम उठाया है। मज़ीद डिस्कस करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब करें ताकि हमारी आने वाली तमाम वीडियोस आपको वक्त पे मिल सकें। तो नाजरीन, मसनूई बारिश की तैयारी कर ली गई है और वज़ीर ख़जाना ने अहकामात भी दे दिए हैं और एमरजेंसी तौर पर चाइना और दुबई से रब्ता भी कर लिया गया है। कमिश्नर लाहौर के ज़ेर सदारत इजलास में ये बहुत बड़ा फैसला लिया गया है। कमिश्नर लाहौर इस वक्त स्मोक के खात्मे के लिए काफ़ी पुरजोश नज़र आ रहे हैं। उन्होंने वज़ीर ख़जाना से भी बात कर ली है और मसनूई बारिश कराने के लिए वो बड़ी बड़ी कंपनियों के साथ भी राब्ते में हैं। इसके लिए शहर लाहौर में क्लाउड सीडिंग की जाएगी, रॉकेट्स फायर किए जाएंगे। दूसरा तरीका इसका यह है कि इसके छोटे एयरक्राफ्ट्स होते हैं और ये इतना मुश्किल नहीं है क्योंकि हवा में पहले से मॉइस्चर मौजूद है, लेकिन वो इतना स्ट्रॉन्ग नहीं होता कि उसके ड्रॉप्स बन के नीचे गिरना शुरू हो जाए। तो आप इंड्यूस करते हैं, सीड्स डालते हैं, तो उससे मॉइस्चराइजेशन शुरू हो जाती है, क्रिस्टल्स बनना शुरू हो जाते हैं और फौरी तौर पर बारिश नीचे गिरना शुरू हो जाती है। दूसरी तरफ कई लोग ये आवाज़ उठा रहे हैं कि ये बारिश इंसानी सेहत के लिए नुकसानदेह है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सारे ममालिक में ऐसा किया जा रहा है। आपकी इस बारे में क्या राय है? कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सच टीवी उर्दू फैमिली को सब्सक्राइब करें, सच टीवी उर्दू फैमिली का हिस्सा बने, बेल आइकन पर क्लिक करें और हमारी वीडियोस को लाइक एंड शेयर करके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं।